एक छोटे गांव में रामू नाम का एक बुजुर्ग किसान रहता था। हर सुबह वह सूरज निकलते ही अपने खेतों की देखभाल करता। एक दिन खेत जोतते समय उसने एक छोटा सा पक्षी देखा जिसकी पंख टूटे हुए थे। रामू ने उसे अनदेखा नहीं किया, बल्कि उसे अपने घर ले जाकर प्यार से उसकी देखभाल की और रोज खाना खिलाया। कुछ हफ्तों बाद वह पक्षी उड़कर चला गया, लेकिन जल्द ही वह वापस आया और उसके साथ कुछ बीज लाया। रामू ने उन बीजों को बोया और वे फसलें सोने जैसी लहलहाती हुईं। रामू ने उस दिन समझा कि दया और प्यार, चाहे छोटे जीवों के लिए भी हो, हमेशा अच्छे फल देती है।